हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं हर्ष और आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे लैपटॉप के डीवीडी को रिपेयर करें अगर वो ओपन ना हो रहा हो। तो आप देख सकते हैं मेरे लैपटॉप का डीवीडी ओपन नहीं हो रहा है। तो दोस्तों ये बहुत ही सिंपल तरीका है। आपको बस एक पिन लेना है, ऐसा हेयर पिन, और आप यहाँ पे एक छोटा सा होल देख रहे हैं, ये रहा। इस होल में आपको इस पिन को डालना है। देखिए कितना इजीली आराम से हो गया, कुछ मुश्किल नहीं है। बस आपको एक पिन की ज़रूरत पड़ेगी और हल्के से उसके अंदर प्रेस करना है, इस होल के अंदर, तो आपका डीवीडी निकल जाएगा। अब चाहे तो इसे बार बार कर सकते हैं। देखिए हो गया। एक बार और करते हैं। देखिए कितनी इजीली हमारा डीवीडी निकल गया। तो ये बहुत ही सिंपल तरीका था। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स, एंड प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब